अगरवुड बनाने की प्रक्रिया। इसमें एक्वेरिया पेड़ के तने में गर्म रॉड या ड्रिल से छोटे छेद किए जाते हैं। फिर इन छेदों के जरिए एक खास तरह का फंगस डाला जाता है। पेड़ खुद को बचाने के लिए एक गहरा रेजिन बनाना शुरू कर देता है, जिसे अगरवुड कहते हैं। यह अगरवुड बहुत महंगा बिकता है और इसका इस्तेमाल महंगे परफ्यूम और पारंपरिक दवाओं में किया जाता है।